अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। असी अपने वीडियो का आगाज़ करने सुबह तो माशाअल्लाह 7 बज गए ने। रमज़ान शरीफ का महीना है, दूसरा अशरा है। माशाअल्लाह असी अपने फार्म ते मौजूद हाँ। ये साड़ा पैड एरिया है। ये असी जानवर रखे ने जिन्हों असी कुत्ते कहने पंजाबी च, ठीक है। तो थानू पता है जान दे रखवाले होंदे ने, बड़ी अच्छी सिक्योरिटी करते ने, ते बड़े अच्छे जानवर ने। साड़ी लेबर कॉलोनी है माशाअल्लाह। ते कल तरह अज भी मौसम गर्म है, क्योंकि हुण अगे धुप्पां ने, तो गर्मी दिन काफ़ी होंदी है। असी इस टाइम मौजूद हाँ पिशावर साइड ते। ये साड़ा लेबर रूम है, लड़के जेडे ने फिट हो रहे हैं। ये साड़ा डिजिटल कंडा जिथे असी मुर्गियां का वजन वगैरह करने। तो माशाअल्लाह बड़ा प्यारा व्यू है। बाकी माशाअल्लाह बहुत अच्छे तो प्यारा मौसम है। कल रात नू बारिश हुई है, उस तो बाद सुबह सुबह ही धुप निकल आई है। ये साड़ा लकड़ वाला ब्रूडर है, जिन्हों असी सर्दियों च इस्तेमाल करने। अंदर टैंपरेचर पूरा ना होवे उस वास्ते ना। ये साड़ा फ्रंट साइड है शेड का। ये सामने जो नज़र आ रहा है फीड रूम है, जिथों अंदर फीड जाती है, जिन्हों असी चूजे की खुराक कहने। थानू विखाने अंदरों साड़ा फीड का स्टॉक पे सारी बोरियां पईयां ने। ये साड़ा हापर है, जिथों फीड वगैरह अंदर जाती है। ये बटन ठीक है सारी खुराक पई है। ये फीड रूम तो लग के पिछला व्यू है माशाल्लाह। ये सामने लेबर कॉलोनी, ठीक है, पैड एरिया। ये साड़ा फीड रूम तो अगे पखे वाली साइड सामने जो नज़र आ रहा है वो जनरेटर रूम है। तो फार्म माशाल्लाह नवा बनया, ता करके फ़िलहाल दीवार नहीं है। इंशाल्लाह अल्लाह पाक साढ़े मालकां नू जल्दी और अच्छा रिज़्क अता करेगा अल्लाह पाक। तो इंशाल्लाह दीवार भी करनगे। ये साड़ा फ्रंट गेट है। ये जड़ा सामने नज़र आ रहा है जनरेटर रूम, तो सामने ट्रांसफार्मर है। ये साड़ी पखे वाली साइड है। ये सामने पंखे ने, ते ये अपनी साइड है पंखे वाली। इथों खूबसूरत जहा व्यू आ रहा है पूरे शेड का माशाअल्लाह। ये हुण असी तुहानू विखा रहे हैं कंट्रोल पैनल, जिथों पंखे चलते हैं, ठीक है। ये साड़ा कंट्रोल पैनल है, ठीक है। कंट्रोलर है, ठीक है, जिस तो अंदर पंखे टैंपरेचर ते टाइमर ते लगते हैं। बाकी माशाअल्लाह यह साड़ा हाउस है माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये साड़ा चूज़ा है, पंखे चल रहे हैं। बाकी माशाअल्लाह साड़ी मुर्गी है। आज माशाअल्लाह 27 दिन दी रनिंग है माशाअल्लाह। ये फीड लाइन है, ठीक है, जिथे मुर्गी खुराक खाती है। तो यह वाटर लाइन है जिथों मुर्गी पानी पींदी है। ये दीवार नाल एक वाटर लाइन, फिर फीड लाइन, फिर वाटर लाइन, फिर फीड लाइन। इस तरह एक वाटर लाइन होंदी है, एक फीड लाइन होंदी है। जेड़ा दोस्तां कंट्रोल शेड देखे ने उन्होंने तो पता है की सीन होंदा है माशाअल्लाह। अल्लाह पाक बरकत पावे माशाअल्लाह। इस तरह जनाब इजाज़त चाहते हैं।
अस्सलाम वालेकुम।